हेलो नमस्कार दोस्तों। आज आपको एक इंटरेस्टिंग फैक्ट बताता हूँ। एक किसान ट्रैक्टर खरीदने के लिए जाता है और एक अमीर आदमी रेंज रोवर जैसी लग्जरी कार खरीदने। दोनों बैंक से लोन लेते हैं। दोनों में से ज़्यादा सस्ता लोन किसको मिलेगा? अब आप कहेंगे कि किसान के ट्रैक्टर पर इंटरेस्ट रेट कम होगा और रेंज रोवर जैसी लग्जरी कार खरीदने वाले अमीर आदमी पर इंटरेस्ट रेट ज़्यादा होगा। लेकिन नहीं, यह उल्टा है। ट्रैक्टर के लोन पर इंटरेस्ट रेट है लगभग 17 से 20% और रेंज रोवर जैसी गाड़ी पर महज 8 से 10%। ये हाल है हमारे यहाँ का।